वो एक खूबसूरत नज्म थी जो रात भर मेरे सिरहाने बैठी रही और मेरी छाती पर सर टिकाए सजदा करती रही। मैं बेचैन था, वो खामोश। कुछ रोज बाद पहली बार उसे उस हसीन शख्स के साथ देखा जिसका नाम इमरोज था। होटल में हम पहली बार मिल रहे थे। इमरोज को तो तुम जानते ही होंगे। तुम्हें याद है मैंने तुम्हारे ऊपर नज्म लिखी थी 7 बरस। हाँ, और तुम्हारे उपन्यास दिल्ली की गलियां और एक थी अनीता में भी तो मैं था। पर क्या फायदा। हाँ, क्या फायदा। जब हम लोग लाहौर में थे तो मैं अक्सर तेरे घर के करीब आता था और कोने में जो पान बीड़ी की दुकान थी वहां खड़े होकर कभी पान खरीदता, कभी सिगरेट, तो कभी सोडे का गिलास लेकर घंटों खड़ा रहता। वहां से एक झलक पाने के लिए तेरे घर की खिड़की को देखता रहता जो उस दुकान की तरफ खुलती थी। महफिल से उठ जाने वालों, तुम लोगों पर क्या इल्जाम। तुम आबाद घरों के वासी, मैं आवारा और बदनाम। मेरे साथी खाली जाम, मेरे साथी खाली जाम। मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है, पल दो पल मेरी हस्ती है, पल दो पल मेरी जवानी है। मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है। आईना रिसाला में अमृता का छपा आखिरी खत मेरे लिए था। मैंने आखिरी खत पढ़ा तो लगा अभी ख्वाजा अहमद अब्बास के घर जाऊं, कृष्णचंद्र के पास जाऊं, सभी दोस्तों के पास जाऊं और उन्हें चिल्लाकर बताऊं कि अमृता ने यह खत मेरे नाम लिखा है। पूरी दुनिया को बताऊं कि अमृता ने यह खत मेरे नाम लिखा है। लेकिन मैं खामोश रह गया। सबके सामने इस रिश्ते को कैसे अपने से वाबस्ता कर देता। अमृता ने लिखा था, मेरी महबूब, मेरी महबूब, मेरे तसव्वुर। मेरी सारी जिंदगी मुझे ऐसी लगती है जैसे मैंने तुम्हें खत लिखा हो। मेरे दिल की धड़कन एक अक्षर है, मेरा हर सांस जैसे कोई मात्रा, हर दिन जैसे कोई वाक्य और सारी जिंदगी जैसे खत। अगर कभी ये खत तुम्हारे पास पहुंच जाता, मुझे किसी भी भाषा के शब्दों की मोहताजी नहीं होती। वो पेशानी, वो रुखसार, वो होंठ, जिंदगी जिनके तसव्वुर में लुटा दी हमने। सोचती हूँ हम लोग जो एक कलम से मोहब्बत करते हैं, हम भी रकीब हैं एक दूसरे के। हम ही जानते हैं ये दर्द क्या है, हम ही जानते हैं हम अपनी ज़िंदगी क्यों लुटाते हैं। हम अपनी जिंदगी क्यों लुटाते हैं। तंग आ चुके हैं कशमशे जिंदगी से हम, तंग आ चुके हैं कशमशे जिंदगी से हम, ठुकरा न दें जहां को कहीं बेदिली से हम। लो आज हमने तोड़ दिया रिश्ता ए उम्मीद, लो अब कभी मिला न करेंगे किसी से हम। हर जिंदगी में मिल गए फिर इत्तेफाक से, पूछेंगे अपना हाल तेरी बेबसी से हम। तंग आ चुके हैं कशमकश जिंदगी से हम, तंग आ चुके हैं कशमकश जिंदगी से हम, ठुकरा न दें जहां को कहीं बेदिली। जनाब, खुशी के मौके पर क्या बेदिली का राग छेड़ा हुआ है? कोई खुशी का गीत सुनाइए। क्या कोई खुदा इस जैसे इंसान से कहीं अलग होता है? इमरोज की मोहब्बत मुझे वरदान में मिली, फिर भी
बरसों कागज़ों पर, हाथों पर और दीवारों पर एक नाम लिखने की जो मियाद काटी थी, वो पोरों की इतनी बेबसी बन चुकी थी कि जब कभी मैं इमरोज़ के स्कूटर पे पीछे बैठी होती तो उसकी पीठ पे मेरी उंगलियां साहिर का नाम लिखती होती। बहुत देर तक इमरोज़ ने कुछ नहीं बताया और चुपचाप अपनी पीठ पर लिखे हुए अक्षर पढ़ता रहा। इन अक्षरों का वज़न वो कैसे उठाता रहा मैं नहीं जानती। सिर्फ ये जानती हूँ कि मैं भी उसे मंजूर थी और मेरी दीवानगी भी। अब बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता। क्या क्या बर्दाश्त नहीं होता? ये संस्कार, ये रिवायतें, ये जबरदस्ती बांधे गए रिश्ते, सूरज को सारे खून माफ है। क्या? हाँ, दुनिया के हर इंसान का वो रोज एक दिन कत्ल करता है। सुरभि, आज मैंने परंपरा से चली आ रही शादी की रिवायत को तोड़ घर के बाहर की दहलीज पर कदम रख लिया। रात की भट्टी को किसने जलाया? सूरज की देख कैसे खौलती है? बात है दुनिया की। ऐ दुनिया वालों, इश्क को फिर देखने बैठना है। मुझे साहिर को फोन करना है अभी। अभी? हाँ, अभी। तो साहिर को जिंदगी की नई मोहब्बत मिल गई। या खुदाया, मुझे भूल भी जाओ तो ये हक है तुमको। मेरी बात और है, मैंने तो मोहब्बत की है। तुम मुझे भूल भी जाओ तो ये हक है तुमको। साहिर एक ख्याल था, हवा में चमकता हुआ, शायद मेरे अपने ही ख्याल का एक जादू। पर इमरोज़ के साथ बिताई हुई जिंदगी एक बेखुदी के आलम में पहुंच चुकी थी। आजकल मुझे लगता है एक एक दिन में कई कई बरस बीते जा रहे हैं और अपनी उम्र के इतने बरसों का बोझ मुझसे सहन नहीं हो रहा है। ईमो, मुझे दर्द इस बात का है कि मुझे उसने भी नहीं समझा जिसने कभी मुझसे कहा था, मुझे जवाब बना लो सारे का सारा। मेरी आशी, मेरी सुरभि, तुम्हारा सवाल मैं हूं और जवाब भी। तुम्हारे बगैर जीना जीना नहीं लगता, एक सजा लगती है। किसका जी करता है कि जिंदगी रहते सजा काटे? जीती, मुझे अगर किसी ने समझा है तो वे तुम्हारे रंगों की बेजुबान शीशियां हैं जिनके बदन में रोज पहुंचती और दुलाती हूँ। ये रंग मेरी आंखों में देखकर मुस्कुराते हैं क्योंकि उन्होंने मेरी आंखों की नजर का भेद पा लिया है। मेरा हर रंग, तुम्हारा हर शब्द एक तलाश है। ये हमारे अधूरेपन के खिलाफ हमारी रेजिस्टेंस है। मैंने कभी ये नहीं सोचा कि तुम्हारी मोहब्बत पाक नहीं थी, लेकिन उस मोहब्बत में एक प्यास थी। तुम और मैं दोनों इस प्यास का भयानक रूप देख चुके हैं जब हम अलग अलग राहों पर चल पड़े थे। वो राह 10 बरस लंबी थी। तुम अब भी चाहो तो मैं तुम्हारे साथ जीने के लिए भी तैयार रहूंगी, मरने के लिए भी।
ज़ोरबी, अब बहुत काम कर चुकी, थोड़ी चाय पी लो, थक जाओगी। ज़ोरबी, ज़ोरबी, ज़ोरबी। पल दो पल मेरी हस्ती है, पल दो पल मेरी जवानी है, मैं पल दो पल का शायर हूँ। ज़ोरबी, तुम मुझे अकेला क्यों छोड़ गई? मुझसे पहले कितने शायर आए और आकर चले गए, कुछ आहें भर कर लौट गए, कुछ नगमे गा कर चले गए। वो भी एक पल का किस्सा थे, मैं भी एक पल का किस्सा हूँ, कल तुमसे जुदा हो जाऊंगा, गो आज तुम्हारा हिस्सा हूँ। मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है, पल दो पल मेरी हस्ती है, पल दो पल मेरी जवानी है। मैंने अमृता में औरतों के कई किरदारों को पनपते देखा। मैंने वैसे ही एक लम्हे में अपना ब्रश उठाया था और उसके माथे पर लाल रंग से बिंदी बना दी। वो बिंदी वाला अक्स ता जिंदगी उसके साथ रहा। उसने जिस्म छोड़ा है, साथ नहीं। वो अब भी मिलती है, कभी तारों की छांव में, कभी बादलों के झुंड में, कभी किरणों की रोशनी में, कभी ख्यालों के उजाले। हम उसी तरह मिलकर चलते हैं। चुपचाप हमें चलते हुए देखकर फूल हमें बुला लेते हैं। हम फूलों के घेरे में बैठकर एक दूसरे को अपना अपना कलाम सुनाते हैं। उसने जिस्म छोड़ा है, साथ नहीं। मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है, पल दो पल मेरी हस्ती है, पल मैं तुम्हें फिर मिलूंगी, कहाँ किस तरह नहीं जानती, शायद तुम्हारे तसव्वुर की चिंगारी बनकर तुम्हारे कैनवास पर उतरूंगी, या शायद तुम्हारे कैनवास पर रहस्यमय रेखा बनकर खामोश तुम्हें देखती रहूंगी, या शायद सूरज की लौ बनकर तुम्हारे रंगों में खुलूंगी, या रंगों की बाहों में बैठकर तुम्हारे कैनवास से लिपटूंगी। पता नहीं कैसे, कहाँ, पर तुम्हें ज़रूर मिलूंगी, या शायद एक चश्मा बनूंगी और जैसे झरने का पानी उड़ता है, मैं पानी की बूंदें तुम्हारे जिस्म पर मलूंगी और ठंडक सी बनकर तुम्हारे सीने से लिपटूंगी। मैं और कुछ नहीं जानती, पर इतना जानती हूँ कि वक्त जो भी करेगा, ये जन्म मेरे साथ चलेगा। ये जिस्म जब मिटता है तब सब कुछ खत्म हो जाता है, पर चेतना के धागे कायनात के लम्हे की तरह होते हैं। मैं उन लम्हों को चुनूंगी, धागों को लपेटूंगी और तुम्हें फिर मिलूंगी। कहाँ, कैसे, पता नहीं, पर तुम्हें मैं फिर मिलूंगी, तुम्हें मैं फिर मिलूंगी।